हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर पीएस तिवारी, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको स्नीजिंग से संबंधित एक सिंगल दवाई बताने जा रहा हूँ। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, स्नीजिंग की तो ढेर सारी दवाइयाँ हैं, लेकिन हर स्नीजिंग का अपना एक सिम्टम होता है। तो हमारा आज का जो सिम्टम है वो इतना छींक आती है कि नाक से जो है ब्लड आ जाता है। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप जो है इंडिगो 30 पावर में 2 बूंद करके दिन में 3 से 4 बार लगातार लेते रहिए। आस्ते आस्ते आपकी स्नीजिंग भी ठीक हो जाएगी, नाक से जो ब्लड निकलता है ये भी बंद हो जाएगा। लेकिन याद रखिए, सिम्टम एग्जैक्ट यही मैच करना चाहिए कि छींक पर छींक आ रही है, उसके साथ ब्लड आ रहा है, तभी ये दवाई काम करेगी। अगर आपको हमसे ट्रीटमेंट लेना है तो आप हमको व्हाट्सएप में मैसेज करके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। थैंक यू।